ये टैबलेट एंटीहिस्टामिन ग्रुप को बिलोंग करता है। ये एलर्जिक सिम्टम्स जैसे है फीवर, इचिंग, पोलन या डस्ट से होने वाले एलर्जीज, स्वेलिंग और रैशेस को ट्रीट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये कंजंक्टिवाइटिस यानी रेड इची आइज, एक्जिमा यानी डर्मेटाइटिस, हाइव्स यानी रेड राइज्ड पैचेस या डॉट्स, बाइट और